Good afternoon, everyone. So, are you able to hear my voice? अगर आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है बड़ी क्लियर, तो आप यस रिप्लाई करें अपने चैट बॉक्स में. So, I would like to see the yeses. Okay, so my voice is absolutely clear to each one of you. So more than 400 participants are there with us in this important webinar on financial time bomb. So are you ready? Are you excited to get the real value that I'm going to deliver to each one of you in next 1 hour? That is my commitment. Okay, good. Wow, waiting to learn how to diffuse the bomb. Amazing chat you are giving in the chat box. ठीक है, मैं भी पूरी तरह से तैयार हूं आपसे नॉलेज शेयर करने के लिए. सबसे पहले हम जो ये जानते हैं, क्या आप एक स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो, क्या आप एक स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो चाहते हैं अपने बिजनेस के लिए? अगर आप एक स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो चाहते हैं अपने बिजनेस के लिए, तो जरा चैट बॉक्स में यस रिप्लाई करें. ओके, गॉट इट. तो आप क्या कैश फ्लो के ऊपर जो लॉकडाउन की वजह से एक नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट हो गया है उसको परमानेंटली डिफ्यूज करना चाहते हैं? ओ यस, गॉट इट. So I'm getting your yeses. So I can see the energy and the excitement in the participation. There are more than 400 participants are right now present across the globe. In fact, I would say people are registering from Delhi, Mumbai, Lucknow, Raipur, Jaipur, and New Jersey and Canada. Like people are here. तो यहाँ पर हम ना specifically आज बात करने वाले हैं cash flow की. But before we begin, I want to acknowledge each one of you for really taking out the time from your life. And वो जो एक घंटा आप invest कर रहे हो ना, this time you could have invested anywhere, but you choose to invest your time here, and I'm truly thankful for that. And I will make ensure that आपको ना पूरी value मिले इस 1 hour की. My name is Jagmohan Singh and I'm chartered accountant by profession. And topic for today is financial impact of financial time bomb. जब मैं बात करता हूँ financial time bomb की, उस समय कुछ specific aspect जो मैंने picture के अंदर आपको दिखाई थी वो आपके mind के अंदर create होती हैं. But before that, would you like to know कि आज के इस session के 3 key takeaway क्या होने वाले हैं? Let me share with you. Top 3 takeaways you will get out of your participation in today's financial time bomb webinar. You will get 7 strategy to powerfully manage your cash flow impacting due to lockdown. You will get the experience which will not only help you in this lockdown, but also your cash flow for the lifetime. Ji haan. ये मेरा प्रॉमिस है आपके साथ में. जो 7 स्ट्रेटजी मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं, जो आपको देने वाला हूं आउट ऑफ द 3 टेक अवे, उससे आप ये देखने वाले हो कि अभी ना केवल आप 7 स्ट्रेटजीज लेंगे, बल्कि वो स्ट्रेटजी के साथ में जो कैश फ्लो में आपसे डिस्कस करने वाला हूं, लाइफ टाइम, सिर्फ लॉकडाउन नहीं, लाइफ टाइम के लिए आप उसको यूटिलाइज करेंगे. और इस सेशन की वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा. यस, आई विल प्रोवाइड यू द वीडियो. व्हाई? बिकॉज़ ताकि आप इसको रिव्यू कर सके, उन 7 स्ट्रेटजीज को देख सके, उसके अलावा अपनी कंपनी में उसको इंप्लीमेंट कर सके और बाकी सब लोगों के साथ भी शेयर कर सके, क्योंकि जो लॉकडाउन की वजह से इंपैक्ट आया है उसको आप पावरफुली डील कर सके. आर यू एक्साइटेड? Are you really ready to get these takeaway that I'm going to give to you in next an hour? So if you are interested and excited,
please reply yes in the chat box. Okay, so I'm getting the yes. So many yeses I'm getting, like there are number of participants. ये जो आपकी yes आती है, जो आपके reply आती है ना, it show your participation और मेरी energy automatically उससे बढ़ जाती है. बात करते हैं ये financial time bomb आखिर है क्या. देखो ऐसा है, cash flow को जब आप अपने business में manage कर रहे हो, lockdown के दौरान क्या हुआ है, revenue आना बंद हो गया, कलेक्शन नहीं आ रही कस्टमर से, आ रही है तो बहुत कम आ रही है, लेकिन उसके कोरस्पोंडिंगली जो आउटफ्लो था वो तो एज इट इज स्टेबल है. अरे वो अलग बात है कि हम पेमेंट नहीं कर रहे, हम पेमेंट नहीं कर रहे या पेमेंट कम कर रहे हैं, या अभी जो भी कम्युनिकेशन मार्केट के अंदर हम जा रहे हैं, लॉकडाउन खुलने तो दो ये कर देंगे, लॉकडाउन खुलने तो दो बात करते हैं, ऑफिस में बैठकर बात करेंगे, फैक्ट्री चलने तो दो. तो ये क्या है, बेसिकली जो बम होता है ना, बम आपको सामने दिखाई दे रहा है, इसकी जो सुरली है, ये समय के साथ साथ 3rd May, यस माय डियर फ्रेंड, 3rd May के हिसाब से जब हमारे बैक ऑफ द माइंड के अंदर न्यूज देखने के बाद, अपने दोस्तों यारों से बात करने के बाद, हम बिना किसी कैलकुलेशन के, बिना किसी हिसाब किताब के जो टाइम आगे दिए चले जा रहे हैं, तो मुझे बताइए वो 3rd को क्या होगा. आउटफ्लो की कमिटमेंट तो आप कर रहे हैं, इसका सीधा का सीधा इंपैक्ट आपके वे ऑफ वर्किंग के अंदर होने वाला है. आज तक तो पूरी शानो शौकत के साथ में आपने बिजनेस किया है, क्रेडिबिलिटी कंपनी की मेंटेन की है, और हर किसी को टाइमली आपने पेमेंट की है. इधर किसी भी सर्कमस्टांसेस की वजह से रेवेन्यू की श्योरिटी नहीं है, लेकिन आउटफ्लो, माय डियर फ्रेंड, आउटफ्लो, आउटफ्लो तो आपने कंफर्म कर दिया. तो अब इस सुरली को, इससे पहले कि वहां तक पहुंचे, हमें उसको डिफ्यूज करना होगा और समझना होगा. इसको थोड़ा समझाने के लिए ना, मैं आपके साथ में एक एग्जांपल जरा शेयर करता हूं. ये हम पावर देखेंगे किस तरीके से हमने कंट्रोल पैनल को यूटिलाइज करना है. लेट मी शेयर विद यू, अपनी बात को थोड़ा मैं इस तरीके से एक्सप्लेन करने की बात करता हूं. फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब, आप सभी को मेरा कंट्रोल पैनल ऑफ कैश फ्लो दिखाई दे रहा है. आर यू एबल टू सी माई स्क्रीन, अगर स्क्रीन नजर आ रही है तो प्लीज रिप्लाई यस. ओके, आपको स्क्रीन नजर आ रही है, थैंक यू. आवाज भी क्लियर है और स्क्रीन भी नजर आ रही है, क्योंकि इस राज को मैं डिस्क्लोज करने वाला हूं. टाइम राइट नाउ इज 4:08, 4:08 हुए हैं. तो कंट्रोल पैनल ऑफ कैश फ्लो की जब मैं बात करता हूं, देखो क्या है, ये एक ऐसा कंट्रोल पैनल है जिससे पूरे के पूरे बिजनेस के फाइनेंस को हम मैनेज कर रहे हैं. नॉर्मल सर्कमस्टांसेस के अंदर हमारी सेल का ग्राफ ऐसे रहता है. ये देखिए, ये नॉर्मल सर्कमस्टांसेस के अंदर है कि हमारी 4,50,00,000 की अप्रैल 2020 के अंदर सेल होगी, ऐसा हमारा बजट कह रहा था. मई के अंदर 4,81,00,000 की सेल होगी, जून में 5,15 की, 5,51, करते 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 हम पूरे साल में 80 करोड़ रुपए की सेल करने वाले हैं. और हम कंस्टेंटली ग्रो करने की बात कर रहे थे, ये लॉकडाउन से पहले की स्ट्रेटजी है, जब हमने फाइनेंशियल ईयर 2021 का अपना ग्राफ तैयार किया. हमारी सारी की सारी तैयारी इसी हिसाब से है, इस हिसाब से रेवेन्यू आएगा, इस हिसाब से हमने खर्चे पाले हुए हैं. क्यों खर्चे नहीं पाले हुए, जो हमारा स्टाफ है, सैलरी है, रेंट है, बैंक की ईएमआईज है, आउटफ्लो ऑफ मेनी एक्सपेंडिचर्स हैं, इसी प्रेडिक्शन के बेसिस के ऊपर तो हम ये कर रहे हैं, जो हम बिजनेस कर रहे हैं. तो ये हमारा सेल का ग्राफ एकदम गुडी गुडी नजर आ रहा है फाइनेंशियल ईयर 2020-21 का. उसी तरीके से जो हमारा कैश का ग्राफ है, ये देखिए, यहाँ पर पिलर से पिलर खड़े हो रहे हैं, हम काम करते जाएंगे, 4-4, 5-5, 10-10 करोड़ की या ज्यादा की जितनी भी आपकी सेल है, किसी की 100 करोड़, 200 करोड़, 1 करोड़, 50 लाख, 10 लाख, जिस भी ब्रैकेट के अंदर आप हैं, तो आप देखिए ये आप कैश रिजर्व भी क्रिएट करते चले जा रहे हैं. ये तो हो गए नॉर्मल सर्कमस्टांसेस. अब मैं थोड़ा सा इसके अंदर ट्विस्ट आपको डाल के दिखाता हूं. वापिस चलते हैं कंट्रोल पैनल के दौराना. कंट्रोल पैनल में जाकर हम ऑप्शन नंबर सेल के ऊपर जाते हैं. अभी क्या हुआ, अभी कुछ ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट ने सडनली लॉकडाउन डिक्लेयर कर दिया, तो यानी कि हम चले गए ऑप्शन नंबर 4 के अंदर.
तो जैसे ही मैंने ऑप्शन नंबर 4 प्रेस किया, सारा का सारा बिजनेस के कैश फ्लो का खेल दम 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 बिगड़ गया। आप देखना चाहते हैं, आर यू इंटरेस्टेड कि इस कैश फ्लो का बिजनेस के ऊपर क्या इंपैक्ट हो गया, जो सुहाने सपने लेकर हम बिजनेस चला रहे थे? हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड? इफ यस, देन टाइप यस इन द चैट बॉक्स। यस, आई एम वेटिंग योर यस, गिव मी एनर्जी माय डियर फ्रेंड्स। यस, आई एम गेटिंग योर यस। अब देखो इसका इंपैक्ट क्या हुआ। ये मैंने 1 को 4 में परिवर्तित किया। अब आप जरा सेल का ग्राफ देखें, ये देखिए धड़म लड़खड़ा गया। अप्रैल का महीना बिल्कुल शुरू में सेल रेड कलर में आ गई है, 0। मई के अंदर रेड कलर में सेल आ गई है, 0। अभी अप्रैल में तो सेल नहीं है, मई के अंदर भी हम क्या करने वाले हैं? अब देखो सेल बड़ाम करके नीचे गिर गई। हम होंगे कामयाब एक दिन। उस हिसाब से जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में हम अपना बजट बना के प्लान कर रहे हैं कि सेल आगे बढ़ा बढ़ा के उसको कवर करेंगे। लेकिन फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब जैसे ही आप लॉकडाउन के बाद खुले, उसका कैश फ्लो पे इंपैक्ट देखना चाहते हैं। सिर्फ अप्रैल और मई की सेल को मैंने 0 किया है। ये देखिए कैश फ्लो, सारी इमारतें घुस गई नीचे, ये इमारतें नीचे चली गई हैं। ये जो शुरू में 52 लाख रुपीस का आपके पास कैश इन हैंड था, ये पहले महीने में ही धस गया जमीन के अंदर और घुस गया और घुस गया। अरे रुको, आपकी तो सिर्फ 2 महीने की सेल गई थी। सिर्फ 2 महीने की सेल जाने का इंपैक्ट देख रहे हो फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब का। जून में रिकवर नहीं कर पाए, जुलाई में और गहराई चली गई है, अगस्त में तो और नीचे चले गए हैं, सितंबर से वापसी होनी शुरू हो रही है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, फिर कहीं जाके जनवरी 2021 के अंदर हमारा कैश फ्लो संभल पाएगा। यस माय डियर फ्रेंड, आप देखो कैश फ्लो को जब हम माइन्यूटली स्टडी करेंगे, मैंने 2 महीनों की सेल को किया। आप दोबारा देखना चाहते हैं, मैं दोबारा दिखाता हूं। आई गॉट योर पॉइंट। कुछ लोग कनेक्ट नहीं कर पा रहे थे, ये लोग कनेक्ट करो। जब तक सभी कनेक्ट नहीं करेंगे ना, हम आगे नहीं बढ़ेंगे। एकदम प्यार से, सिंपल तरीके से, एकदम सिस्टमेटिक तरीके से हम ये समझने वाले हैं कि ये कैश फ्लो टाइम बॉम्ब क्या है। जब समझ में आएगा तो ही तो उसका सोल्यूशन करेंगे। तो अब आप रेडी हो एक बार दोबारा और अच्छे से समझने के लिए? हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड कि जरा प्यार से समझ ले? ओके, यू आर इंटरेस्टेड? यस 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 यस। ओके, गॉट इट। आई गॉट योर पॉइंट। तो लेट मी कम बैक टू द नॉर्मल सर्कमस्टांसेस। नॉर्मल सर्कमस्टांसेस के अंदर मेरी सेल का ग्राफ बिल्कुल नॉर्मल है। ये देखिए 4 करोड़ की सेल और आगे चलते गए, और मेरे कैश फ्लो के अंदर सब पिलर ऊपर की तरफ खड़े हुए हैं, यानी कि ये मेरे पास इतना फंड अवेलेबल रहता है बिजनेस के अंदर। भाई चलते बिजनेस के अंदर तो रहेगा। तो मैंने यहाँ क्या किया, कंट्रोल पैनल में जाके थोड़ी सी सिचुएशन चेंज की। सिचुएशन कैसे चेंज की, मैंने कंट्रोल पैनल के लीवर को जरा 4th नंबर सिचुएशन के अंदर पहुंचाया। तो ये है 4th नंबर सिचुएशन। जैसे मैं लेकर गया 4th नंबर सिचुएशन में, मेरी अप्रैल और मई के महीने में सेल नहीं है, 0 हो गई सेल। और जून जुलाई से लेके मैंने मार्च तक सेल को रिकवर करने की कोशिश की। जब रिकवर करने की कोशिश की तो मेरी ओवरऑल सेल सिर्फ 35 करोड़ की रह गई है, और मेरे कैश का ग्राफ मुझसे ये बोल रहा है कि मेरे पिलर अप्रैल में तो पॉजिटिव था, इसका रिकवरी होते होते जनवरी 2021 आ जाएगी। क्यों? क्योंकि आउटफ्लो तो फिक्स था, 2 महीने के रेवेन्यू का लंबे समय के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है मेरे दोस्तों। आप थोड़ा सा और आगे देखना चाहते हैं, लेट मी शो यू। यहां देखिए कैश फ्लो मैंने सिंप्लीफाइड कर दिया। भाई कैश फ्लो में क्या होता है, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में चलते हैं। नॉर्मल सर्कमस्टांसेस के अंदर, कैश फ्लो के अंदर जब हम कैश सिंप्लीफाइड में गए, तो हमारे पास क्या है, ओपनिंग कैश एंड बैंक बैलेंसेस। अप्रैल के शुरू में हमारे पास 55 लाख रुपीज का कैश था। हम प्रोजेक्ट कर रहे थे, ये हमारी बजटेड शीट है, प्रोजेक्शन शीट है कैश फ्लो की। हम कस्टमर से एक्सपेक्ट कर रहे थे 4 करोड़ 50 लाख रुपए आएंगे, हमें कुछ और अपनी जेब से नहीं डालना पड़ेगा। वेंडर्स को हम पेमेंट करेंगे 3 करोड़ 42 लाख की, और फिक्स्ड कॉस्ट यानी कि सैलरी, रेंट, वो होगा हमारा 57 लाख का, और 2,20,000 रुपए की कोई ईएमआई हम पे करते हैं, वो हम पे कर देंगे।
तो बैलेंस हमारे पास बचेगा 1,03,00,000 का। अब चाहे इसको कहीं रिजर्व में डालें, री इन्वेस्ट करें या बैंकों के लोन को खत्म करें। ये नॉर्मल सर्कमस्टांसेस था, हर जगह हरियाली ही हरियाली, ग्रीन ही ग्रीन नजर आ रहा है मेरे दोस्तों आपको। लेकिन जैसे ही मैंने सर्कमस्टांसेस चेंज किए और मेरी अप्रैल और मई की सेल गई, तो मेरा कैश फ्लो सिंप्लीफाइड के अंदर देखो ये लाल हो गया। अप्रैल में जो 55,00,000 था, अभी कस्टमर से तो मेरे को कलेक्शन आ नहीं रही, कैपिटल इनफ्लो मैंने डाला नहीं, वेंडर की भी मैंने पेमेंट रोक ली है, लेकिन मेरे दोस्तों फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में जो सैलरीज और बाकी खर्चे देने हैं और आपकी ईएमआई अगर हिट कर जाती है, तो पहले महीने के आखिर में ही 4,19,000 का नेगेटिव बैलेंस आ गया, जो कि मई का ओपनिंग 4,19,000 बन गया। अब अगले महीने में क्या हुआ, 64,00,000 का। फिर कहीं जाकर जून के महीने में मैंने कुछ कलेक्शन करनी शुरू की, 2,00,00,000, फिर 2,00,00,000, 2,50,00,000, 3,00,00,000, इस तरह से कलेक्शन करते चले गए, लेकिन आउटपुट का मीटर तो चलता रहा था। तो दिसंबर के बिगिनिंग तक मेरा कैश नेगेटिव है, तो मैं इस फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब की बात कर रहा हूं, जिसके बारे में खाली लॉकडाउन के दौरान मेडिटेशन करने से, खाली पॉजिटिव थॉट लाने से, खाली अच्छा अच्छा सोचने से ही सब कुछ नहीं हो जाएगा। ये सब कुछ इसलिए जरूरी है ताकि आप अपने स्टेट ऑफ माइंड को पॉजिटिव रखें, पावरफुल रहें, एनर्जी को मेंटेन रखें, आप मेडिटेशन के द्वारा एकदम स्ट्रॉन्ग सेंस के अंदर रहें, बट एट द सेम टाइम जब आप उस फॉर्म के अंदर हैं, मेंटली पॉजिटिव हैं, स्ट्रॉन्ग हैं, तो मेरे दोस्तों एक्शन भी तो लेने हैं। अभी तक आपने बहुत अच्छा काम किया, आपने अपने आप को पॉजिटिव रखा हुआ है, अब मैं कम से कम 7 एक्शन आपको मैं बताने वाला हूं जो आप लें, जिसकी वजह से आप इस कैश फ्लो को मैनेज करें। आर यू इंटरेस्टेड टू नो ऑल दो 7 स्ट्रेटजी दैट आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू? इफ यू आर इंटरेस्टेड, आई वांट योर रिप्लाई, प्लीज रिप्लाई यस इफ यू आर इंटरेस्टेड, इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड से नो। इंटरेस्टेड, ओके, रियली रियली इंटरेस्टेड। देखो मेरे यहाँ पर आपसे शेयर करने का ऑब्जेक्टिव आपको डराना नहीं है, आपको अवेयर करना है, आपको स्ट्रॉन्ग करना है। जितने भी लोग यहाँ पर हैं वो सब जानते हैं कि हम कितने पॉजिटिव लोग हैं, हम सब कितने पॉजिटिव लोग हैं, और हम बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम को बड़े इजीली हैंडल कर लेते हैं, मिलजुल के पास्ट में भी प्रॉब्लम को हैंडल करते रहे हैं और प्रेजेंट में भी हैंडल कर लेंगे। अरे दोस्तों ये तो सिर्फ कैश फ्लो मैनेजमेंट करने का काम है ना, हम मिलके इस प्रॉब्लम से बड़े इजीली ओवरकम कर जाने वाले हैं। तो आपकी यस आ गई है, तो अब हम देखते हैं ग्राउंड लेवल के ऊपर हमने एक्शन क्या लेने हैं। तो लेट मी शेयर दोस एक्शन विद यू, हियर वी गो। अब आपको यहां पर बड़े क्लियरली और बड़े इजीली मेरी नजर आ रही है, यस स्क्रीन नजर आ रही है, ओके डन। सबसे पहला एस्पेक्ट जो मैं आपसे शेयर करने वाला हूं उसका नाम है सैलरी। यस, सैलरी को लेके अभी तक बहुत तरह की मिसकंसेप्शन अवेलेबल हैं, बहुत तरह की मिसकंसेप्शन है। उस मिसकंसेप्शन के अंदर अभी जैसे कुछ कह रहे हैं कि लीगली हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते, अभी इसके ऊपर गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है, एम्प्लॉई का क्या स्टैंड रहेगा, एम्प्लॉयर का क्या स्टैंड रहेगा, सोल्यूशन लेकर आया हूं मैं आपके लिए। देखो ऐसा है, ये ना नॉर्मल सर्कमस्टांसेस तो है नहीं, ये एक स्पेशल सर्कमस्टांसेस हैं। हमने तो क्या, पूरी कंट्री ने क्या, पूरे वर्ल्ड ने इस तरह की सिचुएशन पहली बार फेस की है। सभी अपने समझ से, दिमाग से इस सिचुएशन से पॉजिटिवली बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी हम किसी लीगल जार्गन में ना फंसे। हालांकि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं, पिछले 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूं और बहुत से लीगल टेक्निकल एस्पेक्ट देखने को मुझे मिले, उन सभी को स्टडी करते हुए सैलरी को लेके जो मेरी एक सिंगल रिकमेंडेशन है वो है द वर्ड रिलीज। आप नोट करें इस पॉइंट को, अगर आप पेपर पेन लेकर बैठे हैं तो बहुत अच्छा, मोबाइल के अंदर नोट्स बना सकते हैं, नहीं तो अगर आप कहीं नोट करें तो बहुत ही बढ़िया रहेगा, क्योंकि मेरी 1 घंटे की कम्युनिकेशन का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होने वाला है, वो जो आपका माइंड ऑलरेडी जानता है और मेरे से आप अफर्मेशन लेके या नई इंफॉर्मेशन लेके जो आपका माइंड
आपके बिजनेस के हिसाब से उसको प्रोसेस करके बताएगा, और वो जो आप आज नोट लिखेंगे और उसके बाद आप उसको इंप्लीमेंट करेंगे, दैट इज गोइंग टू मेक द सॉल्यूशन ऑफ कैश फ्लो स्ट्रॉन्ग इंप्लीमेंटेशन और फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब को डिफ्यूज करेंगे। तो वर्ड मैंने क्या नोट कराया आपको, द नेम ऑफ द वर्ड इज रिलीज, यानी कि अब आपने क्या करना है, जितनी आप मंथली सैलरी पे करते हैं अपने पूरे साल का कैश फ्लो बनाना है अप्रैल 2020 से लेके 31 मार्च तक का, और कितनी परसेंटेज ऑफ सैलरी आप रिलीज कर सकते हैं इसका आपको माइन्यूट डिस्कशन करना होगा, स्टडी करना होगा कि आपके वहां पर कौन से नंबर ऑफ एम्प्लॉई हैं, उसकी लिस्ट बनाएं, उनका आप कितना परसेंटेज रिलीज करने वाले हैं। कुछ लोग 75% रिलीज कर रहे हैं, कुछ लोग 55% रिलीज कर रहे हैं, कुछ लोगों ने ब्रैकेट बनाए हुए हैं और घर के खर्चे के हिसाब से 33% से लेके 100% तक रिलीज कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपका अभी तक डिसीजन नहीं हुआ है, तो डिसीजन सिर्फ मार्च के महीने का नहीं, सिर्फ अप्रैल के महीने का नहीं, आपको अब से लेके 31 मार्च तक की कंसोलिडेटेड प्लानिंग करनी है रिलीज के बारे में। Why am I saying this thing to you? क्योंकि अभी आपने देखा ना, क्या देखा आपने, दो महीने की सेल का कितना इंपैक्ट आया, पूरे के पूरे 9 महीने तक इंपैक्ट आया जनवरी तक का। तो हमने बिजनेस सर्वाइव करने के लिए क्या करना है, सैलरी को 33% से लेके 100% तक रिलीज करना है डिपेंडिंग अपॉन माय कैश फ्लो अवेलेबिलिटी। लीगल एस्पेक्ट को भी भूल जाओ, उसके लिए क्या करना है आपने, इन द ड्यू कोर्स ऑफ टाइम इट विल बी डिसाइडेड, जब लॉकडाउन खुल जाएगा बैठेंगे, मिलजुल कर बैठेंगे, बात करेंगे, डिस्कस करेंगे और सैलरी वाले एरिया को ठीक कर लेंगे। लेकिन अभी आप डिडक्शन वर्ड पे बिल्कुल मत जाओ, आप रिलीज के हिसाब से जाओ ताकि आपके हर एम्प्लॉई के घर का खर्चा टेकन केयर होता रहे। सो सैलरी के अंदर जो मैंने नया पॉइंट आपको दिया वो पॉइंट दिया रिलीज। दूसरा रेंट, रेंट की स्ट्रेटेजी के लिए देखो अभी दो चीजें बहुत ज्यादा मार्केट में चल रही हैं। पहली फोर्स मेजोर क्लॉज। फोर्स मेजोर क्लॉज का क्या मतलब है कि एक्ट ऑफ गॉड, अगर एक्ट ऑफ गॉड की वजह से कोई ऐसी घटना घटती है जैसे राइड्स होते हैं, जैसे भूकंप आता है, तो उस दौरान वो कॉन्ट्रैक्ट स्टैंड स्टिल में आ जाता है, तो वो इनफोर्सेबल नहीं रहता। यानी जो आपने अपनी फैक्ट्री, गोडाउन, ऑफिस रेंट पे लिए हुए हैं, तो कोरोना वायरस COVID-19 का जो इम्पैक्ट है, बहुत से वकीलों का ऐसा कहना है कि वो फोर्स मेजोर की कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं, तो उस पीरियड का आप रेंट अवॉइड भी कर सकते हैं। लीगल ओपिनियन ले लो, रेंट एग्रीमेंट स्टडी कर लो, फोर्स मेजोर वाले क्लॉज को अच्छे से समझ लो। अगर आपके रेंट एग्रीमेंट के अंदर वो क्लॉज नहीं है, या आपकी जो रिलेशनशिप लैंडलॉर्ड के साथ में है, इस तरह से जहां पर कोई अनसर्टेनिटी है या कुछ लीगल डिस्प्यूट हो सकता है, ये मैंने सेकंड एस्पेक्ट लिखा है पोलाइट लेटर। जैसा कि मेरे टेनेंट ने मुझे भेजा, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट मैंने 4 ऑफिस क्रिएट किए हैं अपनी लाइफ में, और चारों के चारों मैंने रेंट पर दिए हुए हैं, और मेरा एक बड़ा ऑफिस जो मैंने रेंट पर दिया हुआ है उसके टेनेंट ने जानते हुए मुझे क्या लेटर भेजी है, इतनी प्यारी, इतनी मतलब पोलाइट लैंग्वेज भेजी उसने मुझे, तो मुझे तो वैसे ही लगा यार क्या बात है यार, ये तो मतलब क्या उसने लिखता है, लाइक पीपल आर थिंकिंग इट्स अ वेरी क्रिएटिव आइडिया। तो उसने मुझसे डिमांड की है कि मैं उसके रेंट में 50% की डिडक्शन कर दूं अगले एक साल के लिए, और नेक्स्ट ईयर के अंदर उसने कुछ इस तरह से पॉइंट लिखे हैं। आप देखना चाहते हैं कैसी जेन्युइन लेटर लिखी है मेरे टेनेंट ने, तो उसको पढ़ने के बाद लैंडलॉर्ड मेरे जैसा तो सोचने पे मजबूर है, क्योंकि शब्दों का इस्तेमाल बहुत उसने बेहतरीन किया है। मैं सैंपल आपको भी दे दूंगा, ये है, तो काइंड अटेंशन मिस्टर जगमोहन सिंह, FCA चार्टर्ड अकाउंटेंट, इट इज नाइस टू नो दैट यू आर स्टेइंग सेफ एंड लाइक दैट। यहां पर आप देखेंगे पूरा का पूरा उसने पैराग्राफ वाइज क्या सिचुएशन है, किस तरह से है, और नेक्स्ट पैराग्राफ के अंदर उसने 50% रिडक्शन इन द एग्जिस्टिंग रेंटल फॉर द नेक्स्ट ईयर 1 अप्रैल से बाद मांगी है, और उसके बाद उसने 1 अप्रैल 2021 से उसको रिवाइज करने के लिए बोला है। आप सिर्फ सेंस पकड़ो, ये लेटर मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं आज अपने 1 आवर के ट्रेनिंग सेशन के अंदर, ये रियलिटी है माय डियर फ्रेंड, ये रियलिटी है, दिस इज व्हाट इज हैपनिंग।
कुछ लोग अभी जो सोच रहे हैं कि जाने क्या होगा, किस तरह से होगा, और फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब के फटने का इंतजार कर रहे हैं, और अगर आपने अपने लैंडलॉर्ड को कमिटमेंट कर रखी है कि बस ऑफिस खुलने दो, देखते हैं, मैं देख रहा हूँ कुछ रेवेन्यू आने वाला है, करने वाला है, देखेंगे, सिर्फ बातों से कुछ नहीं होने वाला, ग्राउंड लेवल के ऊपर कुछ करना पड़ेगा। यस, कुछ करना पड़ेगा, जो आप मेडिटेशन के द्वारा पॉजिटिव एनर्जी लेकर आए हैं उसमें ग्राउंड लेवल पे भी तो कुछ करना पड़ेगा ना। एडवोकेट से बात करनी है, रेंट एग्रीमेंट को स्टडी करना है, अच्छी सी लेटर तैयार करनी है, उससे भी पहले क्या तैयार करना था, पूरे साल का कैश फ्लो किस तरह से मैनेज होगा। तो सेकंड मेरा एस्पेक्ट करने वाला क्या है, रेंट। अगर अभी भी आपने एक्शन नहीं लिए और अभी भी सोच रहे हैं कि जब खुलेगा ऑफिस जाऊंगा तब देखेंगे, अभी तो छोड़ो, अभी तो बस बैठो, सारी दुनिया के साथ ही है। कहीं तो ये भी सोच रहे हैं पता नहीं खुलना है कि नहीं खुलना है। अरे खुलना है कि नहीं खुलना है, आप चार सिचुएशन क्रिएट कर सकते हैं अपने कैश फ्लो मॉडल के अंदर। पहली बेस्ट सिचुएशन, दूसरी नॉर्मल सिचुएशन, तीसरी थोड़ी सी एबनॉर्मल सिचुएशन, और आखिरी प्रिकॉशन वाली सिचुएशन। कैश फ्लो तो हम बनाकर उसके अकॉर्डिंगली दूरबीन से जब हम देखेंगे बजट वाली कैश फ्लो की, वहां से हमें पता तो लगेगा कि हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी है। आर यू गेटिंग द पॉइंट विच आई एम ट्राइंग टू कम्युनिकेट टू यू? इफ यू आर गेटिंग द सेंस प्लीज रिप्लाई यस यस। ओके, More than 400 people are there on this webinar, और ये directly अब live भी जा रहा है Facebook के ऊपर, और हजारों लोग इसको देख रहे हैं। ये सब आपकी energy है जो मैं as a instrument आपके साथ ये share कर पा रहा हूँ। Thanks for providing me this opportunity to share this knowledge with you। हम third point के ऊपर आते हैं। Third point हमारा है inventory management का। Note कर लो, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप चाहे ट्रेडिंग में हैं, चाहे मैन्युफैक्चरिंग के अंदर हैं, आप ना ये देख लो, जो भी इन्वेंट्री आपके पास पड़ी हुई है वो इस समय गोल्ड है। अब बता क्या करना है, इसको खराब नहीं करना। अब जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा उसकी पहले से प्लानिंग कर लो, जो भी अपनी इन्वेंट्री अपने वेंडर, अपने डेटर को दोगे ना, अपने कस्टमर को दोगे, मेक इन श्योर कर लो उससे पिछली पेमेंट भी तो आनी है, उतना ही नया माल देना जितनी वो पहले पिछली पेमेंट क्लियर कर दे। क्या समझे? अगर आपकी पेमेंट टर्म उसके साथ में 3 महीने की है, 2 महीने की है, 1 महीने की है, कितनी भी पेमेंट टर्म आपकी क्यों नहीं है उसके साथ में, अब पिछली तो ओवरड्यू हो ही गई है ना। अब ये मत करना कि वो बोले पिछली का तो हिसाब कर ही लेंगे, अभी आप हमें नया माल इनवॉइस कर दो और थोड़ा माहौल ठीक होगा तो हम रिलीज कर देंगे। नहीं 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 नहीं, ये जो इन्वेंट्री आपके पास पड़ी है ये गोल्ड माइन है, यही आपको अपने बिजनेस में से कैश फ्लो मैनेज करने के लिए निकालेगी। इसलिए आप उसको माल दो जितने की पिछली पेमेंट आ जाती है, ताकि वो आई चलाई चली जाए। तो इन्वेंट्री आपके पास पड़ा हुआ एक तरीके का कैश रिजर्व है, बहुत इफेक्टिवली यूटिलाइज करना है आपको। यू गॉट माय पॉइंट? ओके, थर्ड पॉइंट, फोर्थ पॉइंट है बैंक्स। बैंकों के अंदर देखो क्या है, ईएमआई को ना दो माइंडसेट से आप देख सकते हो। पहला माइंडसेट है एम्प्लॉयर माइंडसेट, दूसरा है एम्प्लॉई माइंडसेट। मैंने बहुत सारे आज तक के ऊपर और जी न्यूज, सीएनबीसी और कितने सारे बिजनेस चैनल के ऊपर और देखता रहता हूँ, ये ईएमआई हमें नहीं छोड़नी चाहिए, ईएमआई पे करते रहने चाहिए, डबल पे करनी पड़ जाएगी, डेढ़ गुना पे करनी पड़ जाएगी, ये बहुत सारी डिबेट डिस्कशन चल रही है। एक्चुअली ये सारा का सारा ना आप इम्प्लॉय माइंडसेट से सोच रहे हो। अगर आप बिजनेस ओनर हो तो बिजनेस ओनर के माइंडसेट से सोचो। आपको कैश फ्लो को ध्यान में रखते हुए ये 3 महीने की ईएमआई को डेफर करना ही है। हाँ, डेफर करना ही है। वो किस लिए करना है भैया? कैश फ्लो। देखो, अगर आप इम्प्लॉय माइंडसेट से सोचोगे तो आप देखोगे कि होम लोन आपने लिया हुआ है और पे तो करना ही है, वो जो सैलरी आएगी उसमें से पे करना है, वो आपके लिए खर्चा है। अगर उसको जितने भी टाइम में पे करोगे, डेफर करोगे, इंटरेस्ट तो पे करना ही पड़ेगा। लेकिन जो बिजनेस ओनर है वो कहीं और से सोचता है। जितने भी बिजनेस ओनर हैं, आप मेरी एक बात से तो एग्री करते हो ना कि आपका सोचने का पर्सपेक्टिव थोड़ा सा डिफरेंट है। इफ एग्री विद मी और मैं रिलेट कर पा रहे हो तो टाइप यस इन द चैट बॉक्स, अगर आप समझ पा रहे हो मेरी बातों को।
यस यस बिजनेस ओनर आई एम गेटिंग योर यस. अरे बिजनेस ओनर, हमारे लिए प्रॉफिट भी मैटर करता है और उससे 10 गुना भारी वजन जो होता है वो कैश फ्लो का होता है. तो यानी कि अभी अगर आपने ईएमआई को डेफर करके उसको फ्यूचर पीरियड के अंदर डलवा भी दिया, लोन को एक्सटेंड भी करवा दिया, इतना पैसा तो वैसे ही कमा देंगे हम बिजनेस ओनर. कोई नया सेगमेंट ओपन करेंगे, बिजनेस एक्सपेंड करेंगे, कई तरह की हम इन्वेस्टमेंट और सब चीजें करते तो है ही है. तो दैट वे आज की डेट में अगर आपके सूखी बंजर जमीन के अंदर कुछ पानी चाहिए अंकुरित करने के लिए, तो मेरे दोस्तों जो बड़ी बड़ी ईएमआई आपकी लगी हुई है ना, वो पानी का काम करेगी. हाँ, जिन लोगों के पास फंड की कोई दिक्कत नहीं है, आप ईएमआई पे कर दो. अगर आप इम्प्लॉई हैं और सैलरी पे डिपेंडेंट हैं, तो आप देखो अगर सैलरी पूरी मिल रही है तो ही तो ईएमआई दे पाओगे, नहीं तो उसको आपको डेफर करना चाहिए. हो सकता है जो डेफर्ड ईएमआई है और जिस तरह की इकोनॉमी कंडीशन चल रही है, गवर्नमेंट डायरेक्टली तो कुछ दे नहीं रही, इनडायरेक्टली देखते हैं बैंक क्या स्कीम लेकर आती है. कुछ ईएमआई के ऊपर कुछ एसोसिएशंस बनेंगे, कुछ ग्रुप बनेंगे, कुछ रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी, देखते हैं बैंक किस तरह से हेल्प करता है. आई डोंट नो, आज तो अनसर्टेनिटी है, लेकिन मुझे एक बात की पूरी क्लैरिटी है कि अगर मैं बिजनेस ओनर हूं और एम्प्लॉयर माइंडसेट से सोच रहा हूं और मुझे कैश फ्लो की अगर रिक्वायरमेंट है, तो इन 3 महीनों की ईएमआई को हम डेफर करने ही वाले हैं. अदरवाइज आरबीआई और इतने इतने इकोनॉमिस्ट जो बुद्धिजीवी हैं, वो क्यों लेकर आए थे ये स्कीम? अब तो 3 महीने से 6 महीने की बात करने वाले हैं. वो इकोनॉमिस्ट ना इस बात को समझते हैं कि बिजनेस ओनर ना जड़ है, बिजनेस जड़ है किसी बिजनेस की. उसको सस्टेन करना, सर्वाइव करना और ऑक्सीजन देना बहुत जरूरी है आज की डेट के अंदर. तो कैश फ्लो मॉडल के अंदर आप इस बात को अच्छे से समझ लो, नोट कर लो, दिल में बसा लो. ये ईएमआई वाले फैक्टर के ऊपर अगर कोई और क्लैरिफिकेशन चाहिए तो मुझे व्हाट्सएप भेजना, मैं आपके हर क्वेश्चन को आंसर करूंगा. बहुत रिसर्च किया है इस टॉपिक के ऊपर. दूसरा है न्यू लोन के बारे में. नया लोन जब आप ले रहे हो ना, बड़े केयरफुली लेना नया लोन. आजकल गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने कुछ सिस्टम निकाला है कि वो लोन देने वाले हैं, ऐसे ही मत लोन उठा लेना. एक बात का ध्यान रखना है सभी बिजनेसेस ने, अगर आप बिजनेस में अकाउंट्स में हैं तो अपने एम्प्लॉयर को बताएं, आप अपनी कंपनी में बताएं, अगर आप सीएफओ हैं, अकाउंट हेड हैं, तो आप कंपनी में डिस्कस करें. जो भी नया लोन लिया जाएगा बड़े केयरफुल तरीके से लिया जाएगा, क्योंकि लोन सिर्फ लेना ही नहीं होता, वापस भी करना होता है. दैट मीन टू से कि अगर आप अपनी रूटीन की फिक्स्ड कॉस्ट को पे करने के लिए, मेरी बात ध्यान से सुनो, रूटीन की फिक्स्ड कॉस्ट को पे करने के लिए नए लोन को आपने खा लिया, तो आपकी सिचुएशन अगर यहां पर पहले बुरी थी, नया लोन लेके सारे खर्चे में निकाल दिया फिक्स्ड कॉस्ट के अंदर, थोड़ी बहुत सैलरी इंटरेस्ट वगैरह पे कर दिया, छोटे मोटे खर्चे पूरे कर दिए, तो सिचुएशन तो वहीं की वहीं खड़ी हो जाएगी, क्योंकि वो तो थोड़ा सा पैसा आएगा, ऊंट के मुंह में जीरा, वही खत्म हो जाएगा. तो आपका नया लोन जो है वो 100% यूटिलाइज होना चाहिए. अगर उसके अंदर क्षमता है नया रेवेन्यू जनरेट करने की, नया पैसा आएगा. हो सकता है कि आप इन्वेंट्री में इन्वेस्ट करेंगे, अपने वेंडर को देंगे, या अगर आप सर्विस प्रोवाइडर हैं तो आप इस तरह से कोलैबोरेट करेंगे कि आपके पास नया बिजनेस जनरेट हो. आप मेरा ये वाला पॉइंट समझ पा रहे हैं? अगर इस सिचुएशन के अंदर बैंकों से आपने नया लोन लिया, तो आप उसको सिर्फ और सिर्फ रिलेटिंग टू रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी में इस्तेमाल करेंगे. अगर आप समझ पा रहे हैं तो आप उसको लिखिए यस, reply yes if you are getting it. I'm getting your yes, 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 yes. So many yeses I'm getting. अगर आप Facebook Live के ऊपर हैं तो भी आप comment box में जाके yes उसके ऊपर type करें, ताकि हमें पता लगे कि मैं किस सेंस की बात कर रहा हूँ. माई डियर फ्रेंड, ये हम एक घंटा ऐसे ही इन्वेस्ट नहीं कर रहे, ये लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग, लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग इन्वेस्टमेंट है आपके टाइम की. इस टाइम की वैल्यू को पहचानो मेरे दोस्तों, इस टाइम की वैल्यू को पहचानो. जो जो चीजें आप नोट कर रहे हो, जो सेंस आपको बन रही है, इसके कोरस्पोंडिंगली एक रिपल इफेक्ट देखते हुए देखो कि ये बिजनेस सेंस और कहां कहां पर आपने इस्तेमाल करनी है. यस, 5वें पॉइंट के लिए रेवेन्यू. यस, आपके कैश फ्लो को जो पार उतारा करके जाएगा उसका नाम है रेवेन्यू. अब आप कहोगे ये क्या चक्कर है कि रेवेन्यू कैसे होगा,
कैसे होगा रेवेन्यू? हमारे तो एग्जिस्टिंग जो बिजनेस है वो तो स्टैंड स्टिल के ऊपर आ गया। देखो आज भी अभी 20 तारीख हुई है, 3 मई आने के अंदर काफी समय है, लॉकडाउन तो 23 मार्च से चल रहा है। बहुत कुछ आपने सोच लिया, हमने भी सोचा, सभी ने सोचा। मैंने पर्सनली बड़ी इन डेप्थ में जाके रिसर्च की, क्योंकि मुझे एक बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करनी थी, आपको इंफॉर्मेशन देने के लिए, बिकॉज यू आर समबडी। मेरी ट्रू रिस्पेक्ट है बिजनेसेस के लिए, क्योंकि अगर इकोनॉमी का कोई पार उतारा करने वाला इस पृथ्वी के ऊपर है तो वो बिजनेसेस ही हैं, जो कि ह्यूमन मैनकाइंड को रिसोर्सेज को यूटिलाइज करके हम एक अच्छा लाइफ जीने के लिए एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं। तो उसका मतलब ये हुआ कि आप रेवेन्यू पे फोकस कैसे करेंगे? एग्जिस्टिंग रेवेन्यू तो जो है सो है, उसको तो मुझे पता है आपने बहुत कुछ सोच लिया होगा। अब समय आ गया है, क्या समय आ गया? समय आ गया है कि अपने काम को ना थोड़ा डाइवर्सिफाई करो। अरे सोचो, आप जो काम कर रहे थे वो भी तो काम को काम की वजह से ही कर रहे थे ना, किसी ना किसी पैशन की वजह से कर रहे थे। अब दुनिया तो वही है, पृथ्वी वही है, ह्यूमन बींग्स वहीं पर ही है, इनफैक्ट सारा इकोसिस्टम वहीं का वहीं एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन सर्कमस्टांसेस और इन्वायरमेंट चेंज हो गया है। तो मैं आपको 10 ऐसे एरियाज दे रहा हूं कैश फ्लो को इंप्रूव करने के लिए इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू, जहां पे आप फोकस करो और खूब रेवेन्यू आप जनरेट कर सकते हो। आर यू इंटरेस्टेड टू नो दोस 10 एरिया? इफ यू आर इंटरेस्टेड, प्लीज टाइप interested. This time I want your finger to type and give energy to me. Are you really interested? I want to see. If you are interested, type in the comment box. Even if you are on a Facebook, please type I am interested and then I will tell you. ये पूरी detailed पूरी research करने के बाद, every problem is an opportunity. Bigger the problem, bigger the opportunity. अब यहाँ पर देखो, पहला area pharma medicine business. ये फार्मा मेडिसिन बिजनेस जो है बहुत तेजी से फैल रहा है। मेरा एक क्लाइंट है जो काफी ज्यादा डील कर रहा था अपने कैश फ्लो के साथ में, सेल नहीं हो रही थी, अपने केमिस्ट के पास डिस्ट्रीब्यूटर चैनल चलाता था लेकिन पेमेंट टाइम पे नहीं आती थी, कट थ्रोट कॉम्पिटिशन था, लेकिन अभी तो वो तो अपने चैनल पार्टनर ढूंढ रहा है आज की डेट में, ना केवल इंडिया में बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर। आपने सोचा इसके बारे में कैसे रेवेन्यू जनरेट करोगे इस एरिया में से? अरे हम तो बिजनेसेस रन कर रहे हैं। दूसरा, हेल्थ एक्सरसाइजेस, सारे घरों में स्टे कर रहे हैं, उसका हेल्थ पे क्या इंपैक्ट आ रहा है जरा सोचो। जिस तरह से आपने फिट रखा हुआ है अपने आप को, क्या पूरे हिंदुस्तान ने ऐसे फिट रखा होगा? आपको नहीं लगता कि अब एक समय आ गया है कि आप उनको ट्रेन डेवलप कर सकते हो? घर में अब जो बाहर निकलेंगे सडनली 3 तारीख के बाद में आएंगे, गेस करो उनको क्या चाहिए होगा। तो ये हेल्थ का एरिया आपके रेवेन्यू जनरेट करने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। ऑनलाइन शॉपिंग, आप जो काम कर रहे थे अब ऑनलाइन शॉपिंग में जाके ट्रांसपोर्ट कंपनी से टाई अप करके कैसे करने वाले हो, वहां से रेवेन्यू जनरेट होगा। यस, कम ऑन माय बॉय, कम ऑन माय डियर फ्रेंड्स, कम ऑन कम ऑन, अब जागो, देखो इस एरिया को नोट करो। नोट्स बना रहे हो ना आप? आई एम श्योर आप नोट्स बना रहे हो। आप देखो कि ऑनलाइन एजुकेशन, इतने तो हमने ट्रेनिंग कोर्सेज किए हैं, इतनी तो नॉलेज ली है, आप सब लोगों ने कमाल कर रखा है। आप चाहे तो जाने कितनी किताबें निकाल दें, उस सब एजुकेशन को कंपाइल करो, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाओ, यूट्यूब चैनल बनाओ और जाने क्या क्या बना सकते हो। ये जो ऑनलाइन एजुकेशन है, इसके अंदर मुझे पक्का यकीन है कि बहुत बिजनेस आप जनरेट कर सकते हो माय डियर फ्रेंड। इसके ऊपर रेवेन्यू, आपकी कैश फ्लो की रिक्वायरमेंट है। ये जो अपने एम्प्लॉई को सैलरी अभी लिमिटेड रिलीज की है ना, पूरी रिलीज करने के लिए हमें रेवेन्यू तो चाहिए। कहां से आएगा? ऑनलाइन एजुकेशन से आएगा। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, वेब एप्लीकेशन बहुत जबरदस्त तरीके से डेवलप होने वाली है, आप किस तरह से उसमें अपनी भागीदारी निभाने वाले हो, इस एरिया के ऊपर आपने पूरी तरह से सोच लिया है? ये सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री, कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड में आपका एक शौक था ना, आप होलसेल के बिजनेस में लगे थे लेकिन दिमाग तो सारा सॉफ्टवेयर में ही चलता था। अब समय आ गया है, यहां से कैसे रेवेन्यू जनरेट करने वाले हो, किसके लिए? अपने कैश फ्लो के लिए। कंसल्टिंग, ट्रेनिंग, अपने गुणों को पहचानो माय डियर फ्रेंड। आपका जो स्पेसिफिक टैलेंट है ना, आप देखो इवन लोग टिकटॉक के ऊपर भी अपने टैलेंट दिखाते हैं और हजारों लाखों करोड़ों उनको लाइक्स मिलते हैं,
और वहां से भी रेवेन्यू जनरेट होता है, आपके पास तो रियल टैलेंट है, आपसे बेहतरीन कोई रैक्सिन के बारे में बता सकता है, रैक्सिन मैंने एग्जांपल लिया, आपसे बेहतरीन कोई फर्नीचर के बारे में जानकारी चाहता है, पूरा वर्ल्ड पूरी इकोनॉमी खोल दी है कोरोना ने, इस लॉकडाउन ने, आपकी वेट कर रहे हैं, लुक इन टू माई आईज, नाउ आई एम टॉकिंग टू यू, यस, आराम से देखो मेरी तरफ, मैं आपसे ही बात कर रहा हूं, पूरा वर्ल्ड वेट कर रहा है कि कब आप आगे आए और अपनी नॉलेज शेयर करें। आप इतनी बड़ी कंपनी चला रहे हैं, इतने सालों से काम कर रहे हैं, इस नॉलेज को दे दो ना दुनिया को। यस यस यस, नाउ यू नीड टू गिव इट, यू नीड टू गिव इट, द टाइम हैज रियली कम। इसके ऊपर देखो यहां से क्या सब्सटेंशियल रेवेन्यू जनरेट होने वाला है। Delivery services is the next level which is going to be there in the world. आप देखो delivery services के साथ में कैसे associate हो सकते हो। मैंने तो यहाँ भी study किया कि गाड़ियाँ जो है ना वो कब कैसे commercial convert होने वाली हैं और किस तरह से वो corona free होने वाली हैं और किस तरह से लोग उसको rent पे देके उसको transportation में लगाने वाले हैं। ये बहुत बड़ा business निकल के आने वाला है delivery services का। Are you getting my point? Are you really, really getting my point? If you are getting this sense I'm talking, please reply yes. Please, yeah, ha, yes. Okay, I'm getting this. Your reply give me real energy. मैं आपसे directly one to one बात कर रहा हूँ. Yes. अब देखते हैं अगला aspect क्या है, my dear friend. अगला aspect है packed food का। घरों में रहते रहते लेडीज ने, जेंट्स ने, सभी ने पता नहीं क्या क्या बनाना सीख लिया है और संजीव कपूर की कौन कौन सी क्लासेस कर ली हैं और आपको पता भी लग गया है कि बढ़िया जो आप चीज बना चुके हैं या आपने स्टडी किया है अगर वो पैक्ड फॉर्म के अंदर अवेलेबल हो जाए, क्योंकि लोग खाना डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे तो फूड को पैक करने के नए नए तरीके इजाद किए गए जिससे उसकी पौष्टिकता भी बनी रहती है और चीज भी अच्छी रहती है। तो आप देखो पैक्ड फूड के बिजनेस के अंदर भी कुछ करने वाले हो क्या, जो आपका मसाला रसगुल्ला कैसे करने वाले हो? देखो रेवेन्यू चाहिए हमें कैश फ्लो के लिए। यस, डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप तो ऐसे रॉकेट की तरह उड़ान भर के आने वाली है क्योंकि लोग ऑनलाइन अपने पेजेस बना रहे हैं, ऐसे बिल्कुल ठीक ठाक से पेजेस बन रहे हैं, उनको एडिटर चाहिए, लैंडिंग पेजेस बन रहे हैं उसके मेकर चाहिए और जाने क्या क्या, लाइक वॉइस रिकॉर्डिंग, कन्वर्जन, इतने सारा देखो एस्पेक्ट खुल गया है उसके अंदर। आप देखो ना, आपका इतना बड़ा जो स्टाफ है आपकी कंपनी का, आप उनको किस तरह से इंकरेज करके डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप में कॉन्ट्रैक्ट ले सकते हैं जो ओवरऑल हर जगह के ऊपर काम हो रहे हैं। भाई एक समझदार पर्सन को आगे लगाओ, पीछे पूरी टीम को लगाओ ना उसके पीछे डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर, जो आपने अपनी कंपनी के अंदर नॉलेज बना के रखी हुई थी, ये आपका एक अनदर एरिया ऑफ वर्किंग हो सकता है। इफ यू लाइक दिस आइडिया यू प्लीज टाइप लाइक इट, इफ यू डिड नॉट लाइक इट, नॉट लाइक इट। नाउ आई एम वेटिंग फॉर योर रिप्लाइज। डिड यू रियली लाइक द आइडिया दैट आई एम शेयरिंग विद यू? इफ यस, इन चैट बॉक्स प्लीज टाइप लाइक इट। ओ माय गॉड, लाइक इट, लाइक इट, लाइक इट, लाइक इट, you are liking it, that gives me a satisfaction, that gives me an encouragement ki main aapse aur bhi share karu, aur bhi share karu. Okay, let me do that. Sixth point that you need to see, ki government ki scheme kya aayi hui hai. Google khol ke corona ke number check karne ki jagah aap ye dekho ki government ki kaun kaun si scheme aayi hui hai. State government ke andar जिस तरीके से आपके इम्प्लॉइज के लिए हर एक स्कूल के अंदर खाने का इंतजाम किया हुआ है, जिनको आप लिमिटेड सैलरी दे पा रहे हो उनको स्कूलों में भिजवा के उनके खाने पीने के और राशन का भी इंतजाम करवाओ ना, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स आई हुई हैं जिसके अंदर वो गवर्नमेंट जो है वो ईएसआई पीएफ अपनी जेब से पे कर रही है। अगर आपके नंबर ऑफ एम्प्लॉय 100 हैं और 90% से ज्यादा की सैलरी 15,000 की है, इस तरह से छोटी छोटी स्कीम्स हैं। तो मेरी कॉल के बाद आपका नेक्स्ट होमवर्क ये होने वाला है कि आप देखने वाले हो कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की कौन कौन सी स्कीम आई हुई है, ये सारी की सारी आपके कैश फ्लो को क्या करेंगी, अपलिफ्ट करेंगी। आप ना कोलैबोरेशन भी कर सकते हो, कुछ ऐसे गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट हैं जिसको कुछ लोगों ने अपने इन्फ्लुएंस से, कॉन्टैक्ट से या एक्टिवनेस से हासिल तो कर लिया है गवर्नमेंट से, लेकिन उनके बस की नहीं है उसको एग्जीक्यूट करना।
10,000 बेड का ऑर्डर ले लिया, 25,000 मशीनों का ऑर्डर ले लिया, और जाने कैसे कैसे कौन कौन से ओवर एंथुसियाज्म के अंदर ऑर्डर ले लिए हैं आपके दोस्तों ने। कोलैबोरेट करो, उनको सपोर्ट करो। वो जो गवर्नमेंट अरबों खरबों रुपए भी खर्चने जाने वाली है, गवर्नमेंट इज गोइंग टू बी योर बिगेस्ट कस्टमर। समय आ गया, उठो। यस, कम ऑन, थिंक ऑन दिस एरिया। लुक गवर्नमेंट एज योर कस्टमर। डायरेक्टली गवर्नमेंट से ऑर्डर ले लो, डायरेक्टली भी मिल रहा तो इनडायरेक्टली जिन लोगों ने ऑर्डर उठा लिए हैं उनको सपोर्ट करो। क्या उनकी कैपेसिटी भी है? अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा तो प्लीज रिप्लाई गुड आइडिया इन द चैट बॉक्स। आई एम वेटिंग फॉर द रिप्लाई। ओ यस, कैश फ्लो रेवेन्यू के अंदर हमें ये वाली सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है। नाउ लेट मी कम टू द सेवंथ एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी जो आपको अपनानी है। अगर आप वो नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप सिर्फ समय को व्यतीत कर रहे हैं, आप मेजरमेंट नहीं कर रहे हैं। एंड दैट सेवंथ टेक्नोलॉजी इज, आर यू इंटरेस्टेड? शुड आई शो इट टू यू? एवरीबडी इज इंटरेस्टेड? इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड देन टाइप इंटरेस्टेड। यस, कम ऑन। Okay, yes, got it. So let me disclose to you now what is that? Mastery of cash flow model. Yes, my dear friend, in समय के अंदर अब आपने क्या करना है, अगर पूरे लॉकडाउन के दौरान अगर आपने एक चीज सीख ली कोई पूरी तरीके से कि कैश फ्लो की मास्टरी अगर आपने कर ली तो वो आपको लाइफ टाइम के लिए हेल्प करने वाला है। कोरोना तो एक बहाना बनकर आया है आपको मास्टरी ऑफ कैश फ्लो कराने के लिए, जिसकी वजह से आप ना केवल अभी बल्कि पूरी जिंदगी जो है कैश फ्लो को आराम से मैनेज करेंगे और हमेशा टॉप पर रहेंगे। आप उसका वो ट्विस्ट देखना चाहते हैं किस तरह से? लेट मी शो यू। ये देखो, जब हमने कैश फ्लो बनाया, इस कैश फ्लो के अंदर जब हमारा नॉर्मल सिनेरियो था तो हमने नॉर्मल सिनेरियो में देखा कि हमारी नॉर्मल सेल चल रही है अप्रैल से लेके मार्च तक की, हमारा कैश का ग्राफ भी बहुत बढ़िया है, रिजर्व अच्छे क्रिएट हो रहे हैं और सिंप्लीफाइड वे में हम कैश फ्लो को समझ पा रहे हैं, कितना मेरे पास पैसा है, कहाँ से आ रहा है, कहाँ जा रहा है, क्लोजिंग बैलेंस कितना है। हल्की सी गड़बड़ हुई कैश फ्लो के अंदर और जब हम प्रिकॉशनरी सिनेरियो के अंदर आ गए, जैसे हम प्रिकॉशनरी सिनेरियो के अंदर आए तो हमारे सेल के ग्राफ के अंदर सेल जो है अप्रैल और मई में जीरो हो गई और हमारे कैश फ्लो के खंबे गिर गए। ये मैंने आपको रिकनेक्ट कर दिया जो मैंने इनिशियली स्टार्ट किया था। जब खंबे गिर गए, अब इन खंबों को बचाना है हमने, अब हमने कैश फ्लो मैनेज करना है। अब मैं आपको लाइव स्ट्रेटजी दिखाने जा रहा हूं। लाइव स्ट्रेटजी के अंदर हमें कहां जाना पड़ेगा? हमें अपने कैश फ्लो की मास्टरी, क्योंकि मुझे 20 साल हो गए हैं तो मैंने इसके ऊपर पूरी मास्टरी की हुई है, तो मैं अब आपको उस मास्टरी के हिसाब से कंट्रोल पैनल के ऊपर लेकर चलता हूं। ये रहा कंट्रोल पैनल। इस कंट्रोल पैनल के अंदर ये देखिए सैलरी, अगर मैं सैलरी अपनी 100% पे करता हूं और रेंट अपना 100% पे करता हूं और ईएमआई अपनी अगले 3 महीनों के लिए लगातार पूरी पूरी पे कर देता हूं तो मेरा फाइनेंशियल समरी यानी कि मेरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कैसे नजर आता है? कुछ इस तरह से नजर आता है कि रेवेन्यू मेरा जीरो है लेकिन मेरे खर्चे पूरे पूरे हैं और मेरा प्रॉफिट नहीं है, लॉस है पूरा का पूरा। 58 लाख का मेरा लॉस ही है पूरा का पूरा। ये देखिए पूरा लॉस ही है, यानी कि ये मैंने पूरी की पूरी फाइनेंशियल समरी बनाई हुई है यहाँ पे। आपको इतनी ज्यादा मेहनत या इतना जोर लगाने की जरूरत नहीं है, आपके लिए मैंने सिंपल कर दिया। मैंने क्या किया, ये देखिए, ये अभी आपको कैश का ग्राफ दिख रहा है, सारे खंबे नीचे हैं और कैश फ्लो सिंप्लीफाइड दिख रहा है जिसके अंदर लाली छाई पड़ी है। अब हम थोड़ी मेहनत करते हैं, हम क्या करेंगे यहाँ पर अभी सैलरी रिलीज करना स्टार्ट करते हैं 50% और हम रेंट अगले 3 महीनों तक नहीं पे करने वाले और ईएमआई अगले 3 महीनों तक नहीं पे करने वाले। इसको मैंने 50%, 0% और 0% कर दिया। अब देखिए इसका कैश फ्लो पे क्या इफेक्ट आता है, देखो ग्राफ। ओ यस, ये खंबा हमारा छोटा हो गया,
ये थोड़ा छोटा है, ये बराबर बराबर आ गया और फिर पूरे पिलर बढ़ने शुरू हो गए और ये हमने कैश फ्लो को मैनेज कर दिया। कैसे? ये देखिए, कैश फ्लो सिंप्लीफाइड, यहां पर ग्रीन सिर्फ यहां पर 161,000 का नेगेटिव रहा। ऐसा मैंने कैसे कर दिया? अरे ऐसा मैंने आपके सामने किया ना कंट्रोल पैनल के अंदर। अगर मैं अपनी सैलरी पूरी 100% पे करता हूँ, 100% रेंट पे करता हूँ, 100% ईएमआई पे करता हूँ, तो मेरे कैश के ग्राफ गिर जाते हैं। आप कहते हो कि चलो थोड़ा प्लान करके देखते हैं, हम सैलरी तो 90% पे कर देते हैं, रेंट चलो अभी हम उसको 75% पे कर देते हैं, ईएमआई चलने दो जैसी चल रही है, तो कैश के ग्राफ का क्या होगा? नहीं सुधरा, थोड़ा फर्क पड़ा लेकिन नेगेटिव रहा सितंबर के महीने तक। लेकिन अगर हमने थोड़ी सी मेहनत करके रेंट वाले को 50% पे एग्री कर लिया और सैलरी वालों को 75% पे एग्री किया और ईएमआई को हमने पोस्टपोन कर दिया 0% के हिसाब से, तो अब देखिए कैश ग्राफ क्या कह रहा है। ये बचा लिया हमने, ये कैश ग्राफ बचा लिया। एक कैश फ्लो सिंप्लीफाइड के अंदर सिर्फ दो बॉक्स रेड रह गए हैं, बाकी सारे के सारे ग्रीन है। कैन यू सी, हमें अपने कंट्रोल पैनल के ऊपर पता होना चाहिए कि मेरे कौन कौन से की पैरामीटर हैं, कि मेरा रॉ मटेरियल कितना कंज्यूम होता है, फ्रेट, पैकिंग, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, जीपी, मुझे स्टॉक कितने महीने का रखना है, डेटर कितने महीने के हैं, क्राइटर्स कितने महीने के हैं, रिजर्व मैं कितना क्रिएट करूंगा, सैलरी मैं कितनी दूंगा कितने महीनों तक, रेंट कितना, ईएमआई कितना। तो दैट वे माय डियर फ्रेंड, आपने देखा, आपको एक्सपीरियंस हुई इस कंट्रोल पैनल की पावर, इस कैश फ्लो की पावर। अगर आपको रियली इस कैश फ्लो मॉडल की पावर एक्सपीरियंस हुई है तो प्लीज राइट पावर इन द कमेंट बॉक्स। पावर, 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 यस पावर। कैन यू रियली फील, कैन यू रियली सेंसिटाइज योर सेल्फ, कैन यू फील द थ्रिल, कैन यू फील द थ्रिल कि क्या हमने इतनी डिटेल के अंदर अपने कैश फ्लो के ऊपर अपने कर्म योगी कर्मठ कर्म किए, हमने कर्म किए, हमने देखा है किस तरह से देखेंगे। जनरली बातें कर लेना कि सैलरी देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए, रेंट देना चाहिए नहीं देना चाहिए, ईएमआई होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, अरे उसका इफेक्ट जो होगा, उसका जो इफेक्ट होगा उसको भी तो समझने की जरूरत है, उसके इफेक्ट को पूरी तरह से समझने की जरूरत है। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? उसके इफेक्ट को पूरी तरह से समझने की जरूरत है। नाउ लेट मी टॉक टू यू वेरी स्ट्रेट, लेट मी टॉक टू यू वेरी स्ट्रेट दैट हमें ना इसके इफेक्ट को जब समझने की जरूरत है। जो मैं 7 स्ट्रेटेजी आपके साथ में एक एक करके शेयर कर रहा हूं, एक एक स्ट्रेटेजी का पूरा इंपैक्ट है कैश फ्लो के ऊपर, जिसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पूरी की पूरी मास्टरी करनी पड़ेगी अपने बिजनेस के अंदर। कौन से हेड में क्या मैं एक्सपेंडिचर करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल आप ट्रेनिंग करवाते हैं, लेकिन ट्रेनिंग करवाते हैं सितंबर के महीने में, तो उस खर्चे को बटा 12 करके एवरेज थोड़ी कर सकते हो, वो खर्चा तो सितंबर के महीने के अंदर ही आएगा। उसी तरीके से आप इंटरेस्ट पे कर रहे हो बैंकों का, अब उस इंटरेस्ट को आपने पोस्टपोन करवाना है कि नहीं करवाना है, तो दैट मीन टू से एक बात से आप जरूर सहमत होते होंगे कि हमें और कुछ तो नहीं, इस लॉकडाउन पीरियड के दौरान अपना कैश फ्लो पूरी तरह से अपने बिजनेस का रेडी कर लेना चाहिए। हाउ मेनी ऑफ यू एग्री विद मी? इफ यू आर एग्रीइंग विद मी देन प्लीज प्लीज रिप्लाई एग्री। इफ यू रियली एग्री, हरमीत सिंह एग्री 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 एग्री, यस यस आई एम गेटिंग यूर एग्री। सो जो एग्री नहीं टाइप कर रहे कि एग्री नहीं है आप, आपको नहीं लगता कि कैश फ्लो के ऊपर काम करना चाहिए, आपको नहीं लगता कि इतने डिटेल और माइन्यूट तरीके से काम कर लेना चाहिए इसके ऊपर, यस 400 पार्टिसिपेंट यू आर देयर। सो माय पॉइंट हियर इज, जो मैं 7 स्ट्रेटजी आपके सामने लेकर आया हूँ, उस सबके अंदर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 सारी की सारी इंपॉर्टेंट है। अब मैंने क्या किया, कैश फ्लो के ऊपर ना बहुत मेहनत की हुई है, अब मैं आप सबको वो सिखा देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि पर्सनली आपके साथ में मिल के लग के आपके एक एक सवाल को आंसर करते हुए आपको मैं मास्टरी इन कैश फ्लो करवा दूं। अब उसके लिए मुझे एक पूरा दिन चाहिए होगा, 1 फुल डे। सब लोग जानते हैं कि एज ए फाइनेंस कोच मैं
पर्सनली पूरे दिल से शिद्दत के साथ में लग के जब तक उसका रिजल्ट नहीं आता, साथ में बिजनेस ओनर के साथ में और एम्प्लॉई और सीएफओ और फाइनेंशियल कंट्रोलर के साथ काम करता हूं, तो मैं अब आप सब लोगों के साथ एक पूरा दिन लगाना चाहता हूं जिसके अंदर मैं मिशन में अकम्प्लिश हो जाऊं। आप जो चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं, कैश फ्लो की मास्टरी करना चाहते हैं। जो आप कैश फ्लो की मास्टरी करना चाहते हैं, इस फाइनेंशियल टाइम बॉम्ब को डिफ्यूज करना चाहते हैं, उसको डिफ्यूज करने के लिए मैं आपके लिए फुल डे 10 AM to 5 PM के एक वर्कशॉप लेकर आया हूं, जो कि 25th अप्रैल 2020 को ऑर्गेनाइज होगी। ये मैंने बनाई है अपने 20 साल के एक्सपीरियंस के साथ। तो मैं पर्सनली 879 से ज्यादा बिजनेस ओनर के साथ में काम कर चुका हूं और मैंने लाखों रुपए इन्वेस्ट किए हैं अपनी पर्सनल ट्रेनिंग के ऊपर। मैंने रॉबर्ट कियोसाकी, टी हार्वेकर, टोनी रॉबिन्सन, इन सबसे मास्टरी सीखी है कैश फ्लो की। अब उन सबको इतने सिंप्लीफाइड वे के अंदर फार्मूले लगाते हुए और प्रिंसिपल को ध्यान में रखते हुए, बीइंग अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, सभी लीगल एंगल को ध्यान में रखते हुए मैंने एक मॉडल डिजाइन किया है जिसका नाम रखा है मैंने कैश फ्लो मॉडल। वो सब आपके लिए मैंने सीखा है, सब आपके लिए सीखा है। यस, और आप अगर रियली रियली अपने बिजनेस के लिए कुछ करना चाहते हो, वाकई ही अपने बिजनेस को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हो, तो एक दिन अपना मेरे साथ आप इन्वेस्ट करो। आप अपने जो की टीम मेंबर हैं ऑफिस के, उनको भी इन्वॉल्व करो, वो सारे इन्वॉल्व हों उसके अंदर। जनरली ये लॉकडाउन से पहले जब इस तरह के मैं कोई कोर्सेस करवाता था, तो सब जानते हैं कि ये रेगुलर इन्वेस्टमेंट इस तरह के कोर्सेज की 75,000 rupees की है, जिसके अंदर मैंने अपने 20 साल टाइम मनी सब इन्वेस्ट किया हुआ है, एंड दैट वे मैं उस तरह से करता था। लेकिन ये सरकमस्टांसेस आज की डेट में नॉर्मल नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप भी इस एरिया के अंदर मास्टरी करें, तो मैंने उसको जानते हैं आपके लिए एक स्पेशल प्राइज डिसाइड किया, स्पेशल प्राइज, क्योंकि आप सभी स्पेशल हैं। आप स्पेसिफिकली अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं और कंपनी के लिए करना चाहते हैं, और मुझे पता है कि जब आप अपनी कंपनी के लिए कुछ करेंगे तो देश के लिए करेंगे और इकोनॉमी को नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेकर जाएंगे। तो ये 75,000 की जगह सिर्फ 5,000 प्लस GST की आपने इन्वेस्टमेंट करनी है जस्ट। और ये एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है माय डियर फ्रेंड, ये क्या होगा, क्योंकि ये वेबिनार में होगा, ऑनलाइन होगा, आप सेम एक्सपीरियंस करेंगे। जो एडिशनल पर्सन अगर आपकी कंपनी से कहीं और कंप्यूटर से बैठ के देखता है, उसकी इन्वेस्टमेंट सिर्फ 1,000 है। तो 5,000 plus 1,000, लेकिन आप देखो तो सही, अगर आप पूरे परिवार के साथ बैठ के आपके बिजनेस के सभी लोग मिलके देखेंगे, मान लीजिए आपके घर में 2 लोग हैं, 3 लोग हैं, 5 लोग हैं, तो सभी का एक ही कंप्यूटर लगने वाला है ना, तो इन्वेस्टमेंट तो आपकी 5,000 डिवाइडेड बाय अगर 10 लोग हैं तो 500 ही पर हेड आने वाली है। डोंट यू थिंक कि हमें कैश फ्लो के अंदर मास्टरी कर लेनी चाहिए? अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि हाँ मुझे कैश फ्लो में मास्टरी करनी है, मुझे अपने अकाउंटेंट को, अकाउंट हेड को, या अपने परिवार के लोगों को, जिसको मैं चाहता हूँ उसको मैं कैश फ्लो की मास्टरी करवाना चाहता हूँ, और 25th अप्रैल को इस फाइनेंस को डिटेल में अंडरस्टैंड करना चाहता हूं कि ये आखिर में कैश फ्लो मॉडल है क्या और किस तरह बनाएंगे। इफ यू रियली वांट टू बाय, इफ यू रियली लव टू बाय, आपने क्या करना है, सिंपली व्हाट्सएप करना है इस नंबर पे 9811269798। आप सिंपल SMS करें आई एम इंटरेस्टेड। जब आप इसके ऊपर SMS करेंगे आई एम इंटरेस्टेड, तो मेरी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी। आप और कुछ जानकारी जानना चाहते हैं, किस तरह से होगा, आप रजिस्टर करना चाहते हैं, कुछ भी आप समझना चाहते हैं, तो मेरी टीम आपको पूरा का पूरा सपोर्ट करेगी। दिस इज समथिंग विच एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, आप देखो लॉकडाउन के अंदर भी टाई लगा के, पगड़ी पहन के और कोट पहन के मैं आपके सामने खड़ा हूं, क्योंकि फौजी हमेशा तैयार, आर्मी पर्सन इज ऑलवेज ऑन अ ड्यूटी, एंड आई एम ऑन माई ड्यूटी टिल द टाइम यू डोंट गेट दी मास्टरी। और सारे बिजनेसेस अपने पूरी तरह से कैश फ्लो को कर नहीं लेते, हो नहीं जाता पूरी तरीके से। ये अगर आपने एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट अपने ऊपर कर ली, अपनी नॉलेज के ऊपर कर ली, आप 10 दिनों के, 15 दिनों के कोर्सेस कर रहे हैं, वेबिनार अटेंड कर रहे हैं, लाखों रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये एक ऐसा एरिया है माई डियर फ्रेंड जिसके ऊपर आप अच्छे से, इसके ऊपर आप मास्टरी करो और
ताकि मैं एक मिशन के ऊपर हूं। मेरा मिशन क्या है? माय मिशन इज एजुकेट एंड इनलाइटन पीपल टू एक्सपीरियंस फाइनेंशियल फ्रीडम विद फाइनेंशियल कंट्रोल इन देयर लाइफ एंड कंपनी। उस मिशन में अकम्प्लिश होने के लिए हमें सबको मास्टरी करनी होगी, हमें समझना होगा ये फाइनेंशियल कंट्रोल क्या है, हमें समझना होगा ये फाइनेंशियल फ्रीडम किस तरह से हासिल की जा सकती है। उसके लिए बहुत माइन्यूट तरीके के साथ में हम इसके ऊपर बात करेंगे। टाइम राइट नाउ इज 5 PM एंड वी हैव टाइमली कंप्लीटेड अवर प्रेजेंटेशन। मैंने 4 से 5 का समय आपसे मांगा था, आपका बहुत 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 दिल से धन्यवाद है कि आपने मुझे अपनी लाइफ में से ये समय दिया और मैं अपने पर्पस में अगर सफल हो पाया तो आप रिप्लाई करें चैट बॉक्स के अंदर यस कि आपको कुछ वाक्य ही वैल्यू मिली है, तो आपके यस से मुझे इंकरेजमेंट मिलेगी। और जो लोग अभी भी सोच रहे हैं कि मैं इंटरेस्टेड हूं और मुझे कैश फ्लो के अंदर मास्टरी कर लेनी है, वो कैश फ्लो की मास्टरी करने के पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरह से कंट्रोल पैनल बनता है, किस तरीके से ये वर्किंग होती है और ये मैं कैसे इस कंट्रोल पैनल को अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट कर सकता हूँ और ये कंट्रोल पैनल मेरा अपना पैनल बन जाएगा और मैं पूरी की पूरी डिटेल के अंदर पूरी फाइनेंशियल समरी, सभी के सभी एक्सपेंसेस को किस तरह से डालना है, एक्सपीरियंस करना है, आपके जितने भी तरीके के सवाल हैं, कितनी भी स्ट्रेटजी है, वो सारी की सारी आपको बताने के लिए 1 घंटा कम है। उसके लिए मुझे पूरा समय चाहिए, पूरा समय चाहिए। और मुझे पता है जितना प्यार आप मुझे अपना देते हैं उस दिन भी पूरे दिल से हम करेंगे और चिंता वाली कोई बात नहीं है। मैं और मेरी पूरी टीम जब तक आपकी कंपनी का कैश फ्लो मॉडल नहीं बन जाता, जब तक आपकी मास्टरी नहीं हो जाती, तब तक हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। विद दीज वर्ड आई ट्रूली वॉन्ट टू मेक अ थैंक यू टू यू। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। एंड मैं इसी तरह से आपके लिए कुछ ना कुछ वैल्यूएबल चीजें लेके आता रहूंगा ताकि हम मिलजुल कर इस इंपॉर्टेंट समय के साथ में और इकोनॉमी को इम्प्रूव करने के लिए अपना कॉन्ट्रीब्यूशन देते रहें। Thank you very much, everybody, for participation. And that is all what I wanted to share with you. Thank you. Thank you.